अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू न्यू VLOG व्लॉग। यार अभी हम लोगों की गलियों में बड़ा ज़्यादा पानी आ गया। आज के दिन के ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेंगे दो व्लॉग का ऐसे एक म्यूजियम जो है, जो भी कहते हैं यार इसको। यार ये देख सकते हैं यार, वो आज के व्लॉग में भी मैंने दिखाया, बड़ा कुछ चेक करेंगे इस पानी कितना है। ये पानी की वो है यार, मेरे से कैमरा ना छोड़ दीजिए, डर लग रहा बहुत बार। तो ऊपर बादल भी कोई नहीं है। आज रात का भी कहा था, तो अब देख सकते आप लोग यार। अभी हम लोग यार वो बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, तो आप लोगों ने यार देखा होगा। चलते हैं यार, अब मैं आप लोगों को उस तरफ के दिखा दिया। उस टाइम तो थोड़ा सारा पानी था, तो इस टाइम पानी चेक करेंगे इस। तो स्कूल है, उसकी थड़ी साफ़ हो गई है। अब यार ये सारी थड़ियाँ ऐसे ऐसे साफ़ होती जानी है, तो इनको कोई नहीं कर सकता। तो यार अभी हम लोग कहते हैं, आप लोग यार अभी ऊपर से दिखाते हूँ आप लोगों को। कोई यार बादल शादल नहीं है, देखें यार गैस किधर है गैस, ये देख सकते हैं यार। मैं ऊपर करके लेके जाऊँगा। तो यार गैस मुझे बताएं यार, कमेंट करना ये काला बादल है कि नहीं है, ठीक है ना गैस। तो ये देख सकते हैं पानी कैसे चल रहा है, जैसे नहर के अंदर पानी चलता है ना, वैसे यार इस टाइम ये पानी चल रहा है। वो देख सकते हैं हमारे घर के अंदर से पानी भी निकाला जा रहा है, वो भी आप लोगों को मैं नीचे जाकर ये देख सकते हैं आप लोग यार। सुबह मेरी देख सकते थे आप लोग व्लॉग। अभी यार मैं बाहर निकल रहा हूँ, क्या करेंगे इस चार इधर हम लोग। इधर बहुत ज़्यादा पानी कम भी हो गया है इधर यार। ये इधर तक बस पानी कम हो गया, ये स्टेप हमारा साफ़ हो गया। अभी ये जो से फटे हैं, इनको भी हम लोग उतारेंगे नहीं उतारेंगे मुझे कुछ नहीं पता। तो चलते हैं अपने अंदर। आज आपका भाई बाहर आया इतने दिनों बाद। इधर यार चेक करें यार, वैसे इतना ज़्यादा पानी आ गया भाई यार इधर। तो यार ये देख सकते हैं आप लोग यार, ये देखें गाइस, हर एक चीज़ आप लोगों को मिलेगी। सुबह यार इधर इतना पानी आया, तो बस ये रह गया पानी है कहीं नहीं पानी है। तो अभी यार ये देख सकते हैं, अभी कोई पानी नहीं है, इसलिए शीशा भी साफ है। तो यार अभी ये देख सकते हैं आप लोग यार, हम लोग ऊपर एंट्री मार गए हैं। अभी यार नीचे से यार वो नज़र तो नहीं आ रहा। अब यार मैं नीचे जाऊंगा। वो अभी यार हम लोग एक मोटर से पानी निकाल रहे हैं, उसको देखें यार आप लोग। तो उसका भी लोकेशन कमेंट करना बताना कि अच्छा काम है कि नहीं काम, ठीक है यार गैस। चेक करें यार गैस, अभी मैं आप लोगों को यार बता रहा हूँ, सब्सक्राइब का आप लोग कर ही जा रहे हैं, बड़ा शुक्रिया। तो अभी यार सब्सक्राइब आप लोगों ने कर दिया, तो बड़ा शुक्रिया आप लोगों का। तो यार हम लोग अभी यार नीचे चलते, ऊपर बड़ी तपिश है। ये दोनों और कैसे आ गए हैं ऊपर। अब इनका पूरा गाड़ी ऊपर बांध जाना है एकदम। सुबह भी ऊपर था ये बच्चा, अब उधर नहीं चलता नीचे। तो यार ये वो वाला कमरा है जिसको मैंने होम टूर में नहीं था दिया, ये वो आ गया कमरा होम टूर के अंदर। तो ये देख सकते हैं यार, ये हम लोगों ने इधर वो मोटर लगाई हुई थी, वो उसका वो जिधर से सुराख होया, वो जिधर से पानी बाढ़ जाता है वो उसका सुराख है, चेक कर सकते हैं आप लोग यार। तो यार अभी मैं देखूँ आगे कोई है तो नहीं, तो मैं आप लोगों को वो दिखाता हूँ। चलते हैं आगे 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 आगे। ये देख सकते हैं यार, ये आगे बैटरी आ गई और ये आ गया वो जगह। तो ये है यार सारा कुछ। और अब ये जब ओपन होगा तब मैं आप लोगों को दिखाऊँगा। A few moments later. अभी हम लोग ऊपर आ गए हैं। तो यार आप लोग देख सकते हैं, अभी हम लोग यार वो अभी मोटर नहीं चली, तो यार इस टाइम आपका भाई यार ऊपर आ गया यार। शायद वो चलनी है नहीं चलनी, मैं देखता हूँ ब्लॉग को शायद रात को अपलोड करेंगे। तो यार गाइस वो मोटर नहीं अब चलनी, जब जिस दिन चलेगी उसका मैं शॉर्ट बना के अपलोड कर दूंगा। तो यार अभी मैं देख सकता हूँ, तो यार मैं क्या करूँ अभी यार, मैं 2 मिनट जब पूछता हूँ यार, 1 मिनट का यार मिल पता लग गया अब क्या कह रहे हैं ये लोग सारे बंदे। मुझे पता लग गया आपका भाई कहीं पानी हो गए काम खराब का। इसको हम लोग खोल लेते हैं। ओ फड़ो गाइस, फड़ो बिस्मिल्लाह। चलो गाइस यार गाइस, मैं 2 मिनट अगर मेरे को एक चीज़ खोलता है तो उसी चीज़ बंद हो जाती है, देख सकते हैं यार गाइस। अभी यार मैंने वो समेट दिया। अभी यार इधर से हम लोग ये है यार, ये ढक्कन खोलते हैं। मैं आप लोगों को कह रहा हूँ, हम लोग जो भी करना है नहाना धोना ऊपर ही करते हैं। ये टैंकी है बस, मैंने भी नहीं कभी देखी थी। पहले इसके अंदर लाइट मारते हैं। लाइट किधर है गाइस? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाइस यार ये कभी नहीं हम लोगों को देखने, आप लोगों को बोलेगा गाइस लाइट अंदर शीशा है।
हुआ गाइस आप लोगों को लाइट देखी है तो कमेंट कर देना। वो अंदर शीशा है सीरियस। तो ये देख सकते हैं आप लोग भी यार। अभी यार हम लोग वाल पंप पकड़ते हैं, पंप को हम लोग टैंकी में लगाते हैं, तो फिर हम लोग यार करते हैं ओके सीन अपना ऑन। पहना हाँ जी लगा रहा हूँ। तो यार हम लोगों ने ये लगा दिए। तो यार ये हम लोगों ने ओपन कर दिए। वो देखें गाइस पानी जा रहा है, गाइस देख सकते हैं यार। अभी यार हम लोग इधर पेट्रोल भर रहे हैं एक भाई जान का। यार टैंकी कितनी जल्दी ख़त्म होती है ना ये वाली, अब पहले तो वो ही ख़त्म होती रहती थी है यार गाइस। तो यार मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वाला व्लॉग पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। यार 150 पूरे करवा दें और यार कल मैं शॉर्ट अपलोड कर दूँगा। अल्लाह हाफिज़।